हेलो दोस्तों, एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और मैं आज आपको दिखाने वाला हूं कि ई रिक्शे की मोटर की फुल सर्विस कैसे की जाती है। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें मोटर के पीछे लगे हुए कवर को खोल लेना है। फिर उसके बाद दोस्तों हमें उस कवर को बाहर निकाल लेना है। फिर उसके बाद दोस्तों हमें उसमें लगे हुए लॉक और पंखी को बाहर निकाल लेना है। फिर उसके बाद दोस्तों नट में लगी हुई मिट्टी को साफ़ कर लेना है और उसमें 4 नंबर एलकी लगा के हमें सारे नट बोल्ट को खोल लेना है। सारे नट खोलने के बाद आपको क्या करना है, तो दोस्तों आपको कोई सामान ले लेना है जिसमें मोबिल आप निकाल सके। तो दोस्तों इस मोटर के अंदर मोबिल बहुत ज़्यादा चला गया है, तो दोस्तों हमें इसकी प्लेट को किसी चीज़ से ठोक के निकाल लेना है। तो दोस्तों आप जैसे ही प्लेट ठोक के निकालेंगे तो मोबिल गिरने लगेगा। तो दोस्तों आपको मोबिल पहले उसमें गिरा लेना है। फिर उसके बाद दोस्तों आपका पेट्रोल लेके उसे धुल लेना है। तो दोस्तों आपको इसमें आधा लीटर पेट्रोल ले आना है और इस मोटर को खूब अच्छी तरीके से धुल लेना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इसे अच्छी तरीके से मोटर को धो लेना है। तो मैंने दोस्तों उसके सारे सामान अच्छे तरीके से धो लिए। तो दोस्तों इसी तरीके से आपको भी अच्छे से धो लेना है। तो दोस्तों मोटर के लगे प्लेट की बेयरिंग की सील को आपको बाहर निकाल लेना है और उसमें अच्छे से ग्रीस करके आपको वापस सील लगा लेना है ताकि बेयरिंग बिल्कुल फ्री चले। फिर उसके बाद दोस्तों उसी तरीके से आगे प्लेट की बेयरिंग की सील निकाल के हमें बेयरिंग में ग्रीस अच्छे से भर लेना है।
दोस्तों हमें बेयरिंग में ग्रीस भरने के बाद हमें पीछे वाली प्लेट लगा के हथौड़ी से अच्छे से ठोक लेना है। फिर उसके बाद दोस्तों उसमें सारे नट बोल्ट लगा के उसे अच्छे से टाइट कर लेना है। तो दोस्तों सारे नट अच्छे से टाइट करने के बाद हमें इसमें पंखे और इसके लॉक लगा लेना है। दोस्तों पंखी और लॉक लगाने के बाद हमें इसका पीछे का कवर लगा के अच्छे से टाइट कर लेना है। तो दोस्तों हमारी मोटर फुल सर्विस हो चुकी है। तो दोस्तों अब इसे हम फिट कर लेंगे। तो दोस्तों फिट करने के बाद हम इसे गाड़ी में फिट कर लेंगे। तो दोस्तों हमारा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। तो दोस्तों हम बहुत जल्द नई वीडियो लेके हाजिर होने वाले हैं। तब तक के लिए दोस्तों हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करिए प्लीज़ दोस्तों, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़।